इसका नाम कुक्कू है, लेकिन मम्मी इसे प्यार से कुकड़ू बोलती है ना, तो ये अपने आप को कुकड़ू कुकड़ू बोलता है ना मिट्ठू? ये कुक्कू, ये मेरा बेटो, मैं प्यारा सा बेटा। कुकू, ए कुकू, मैं कुकू है ना। ए बेटू, मिट्टू बेटो, छोटा सा बेटो, पाला बेटो। मिट्टू, क्या हुआ मिट्टू को? क्या हुआ? क्या हुआ? हाँ।